नमस्कार दोस्तों, अगर आप बुज़ुर्ग हैं और आपकी सांस फूल रही है, जब आप चलते हैं तो आपकी सांस फूल जाती है। खासकर जब आप लेटे रहते हैं तो बहुत ज़्यादा सांस फूलने लगती है। जब आप सो जाते हैं सांस भरने लगता है और कभी कभी सांस तो अटक सी जाती हैं। अगर ये समस्या है, बार बार आपको कफ की प्रॉब्लम है या आपको अस्थमा की प्रॉब्लम है, मतलब कि दमा की समस्या है, तो ग्रैंडिएला मदर टिंचर बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है आपके लिए। बहुत ही इफ़ेक्टिव दवा है। इसे 20 बूंद आधे कप गुनगुने पानी में दिन में 3 बार पीना है। यह दवा 20 दिन प्रयोग करिए, फ़ायदा मिले तो इसे कंटिन्यू कर दें। बहुत ही इफ़ेक्टिव दवा है हमारे बुज़ुर्गों के लिए, उनके लंग्स के लिए ये बहुत ही इफ़ेक्टिव दवा है दोस्तों। इसी के साथ अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।